रेलवे स्टेशन पर तोता अपने लिए घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है और कुछ दिनों में अंडों से नन्हे चूजे निकलते हैं। तोता खुश था। एक दिन तोता दाना लेने जाती है, तभी अचानक ट्रेन चल पड़ी और काफी दूर निकल गई। जब तोता आती तो देखती है कि ट्रेन वहां नहीं होती है। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगती है। ट्रेन जा चुकी थी। तोता उदास एक पेड़ पर बैठी होती है। तभी वही ट्रेन उसी स्टेशन पर वापस आई। तोता खुश हो गई और फिर तोता ने अपना घोंसला पेड़ पर बना लिया। और फिर तोता रोने लगी क्योंकि फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं।